देखिए, 7वीं क्लास के बच्चों के लिए आज मैं आपको एक स्पैरो चिड़िया बना के आपको सिखाता हूँ। उसका आसान बिल्कुल सिंपल तरीका है। पहले आप 3 बनाइए, 3 या उल्टा 3 या ई, ऐसे। ये जो हमारा ये पोर्शन है, ये हेड हो गया। इसको ऐसे कर दीजिए, यहाँ से इसको ऐसे ले जाइए, यहाँ पे ऐसे आइज बन जाएगी। यहाँ से चोंच बनाइए। अब यहाँ से इसको ऐसे करते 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 यहाँ नीचे तक ले आइए। यहाँ से इसकी टेल पूंछ बन जाएगी, ऐसे। यहाँ से चिड़िया के पैर बनाइए, एक पैर आगे की तरफ, यहाँ ऐसे। इसके अंदर फिर ये पंख मार्क करने हैं। इसको फिर ऐसे थोड़ा सा ऐसे कर दीजिए। ये हमारी चिड़िया बन जाएगी। ऐसे। ये देखिए, ये यहाँ पे हल्की जमीन बना ली। इसको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है। थैंक यू।